देख पा रहे फ्रेंड, ये जो प्रॉब्लम देखा आपने, अभी इसका प्रॉब्लम क्या हो सकता है फ्रेंड। देख पा रहे फ्रेंड, आपने देख लिया इसका प्रॉब्लम क्या हो सकता है। चलो फ्रेंड, इस वीडियो में आप कंप्लीट डिटेल का साथ में देखने वाला इसका अंदर ऐसा क्या फॉल्ट है। फ्रेंड, इसका सबसे पहले राइट साइड का पैनल, लेफ्ट साइड का पैनल, सीट, इसका टैंक सब कुछ ओपन करता, ओपन करने के बाद इसका अंदर ऐसा क्या फॉल्ट है फ्रेंड। अभी जो फटस फटस आवाज़ कर रहा है, तो किस चीज़ क्या प्रॉब्लम है, क्या इसका इस बार प्रॉब्लम को सॉल्व करना किस तरीके से, इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल का साथ में देखने वाला, वीडियो एंड तक बने रहे। देख पा रहे फ्रेंड, इसका राइट साइड का पैनल, लेफ्ट साइड का पैनल, इसका सीट, इसका फ्यूल टैंक सब कुछ ओपन कर चुका। उसके बाद आपको डिटेल का साथ में देखा था। सबसे पहले अगर इस तरीके से प्रॉब्लम कोई भी अगर कर रहा है, आपका पास बाइक आया अगर फटस फटस कर साउंड कर रहा है, तो आपको सबसे पहले ध्यान देना चाहिए इसका चोक केबल। जैसे कि मैं आपको डिटेल के साथ दिखा दे रहा है, देख पा इसका चोक केबल काटा है, ठीक है। आपको ये बात अभी इसमें ये नहीं बोल रहा है मैं इसका प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन इसके बारे में हो सकता है, लेकिन कौन कौन चीज़ को आपको ध्यान देना चाहिए इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल्स के साथ में देखने वाला। क्योंकि है फ्रेंड, इसका ईयर और फ्यूल मिक्सर है ना, वो अच्छे से नहीं हो पा रहा है, इसलिए भी हो सकता, क्योंकि इसका करंट रिलेटेड भी प्रॉब्लम हो सकता। लेकिन आपको सबसे पहले ध्यान देना चाहिए इसका देख पा रहे हैं इसका चोक केबल क्योंकि काटा है, इसको नया असेंबल करना पड़ेगा। और इसके साथ साथ इसका ईयर और फ्यूल का है ना, ये मिक्सर प्रॉपर तरीके से करना चाहिए। उसके बाद आपको चलिए फिर लेफ्ट साइड में जाने के बाद देखा था आपको अच्छे से देख पा रहे हैं, लेफ्ट साइड में आ चुका, आपको डिटेल का साथ में दिखा रहा है। ये जो कार्बोरेटर है ना, ये साइड में देख सकता फ्रेंड, थोड़ा ये फट चुका, देख सकता फ्रेंड। इसका वजह से भी प्रॉब्लम हो सकता है, इसलिए क्या है, इसको भी फेविक्विक का माध्यम से इसको अच्छे से इसको प्रॉपर तरीके से एक बार सेट करना पड़ेगा। और इसका साथ साथ चोक केबल को भी चेंज करना पड़ेगा। तो आपको पहले बता रही इसका ईआरआर फील्ड मिक्सर और सटीक परिमाण से इसको करना पड़ेगा। चल फ्रेंड, इतना काम करने के बाद इसका प्रॉब्लम तो सॉल्व होना, अगर नहीं हुआ तो आपको और भी दूसरा टिक आपको बता रहा है। चल फ्रेंड, वीडियो एंड तक बने रहे। इसका कार्बोरेटर असेंबली यहाँ तक अभी निकल के रखा। उसके बाद आपको जो पहले बता उसी हिसाब से आपको काम करना पड़ेगा, क्योंकि इसका चोक केबल इसका फेंकना ही पड़ेगा। उसके बाद आपको एआर और फील्ड मिक्सर इसको प्रॉपर तरीके से सेट करना पड़ेगा। जैसे कि मैं अभी इसको अब मेरे पास अभी अवेलेबल इसका चोक केबल नहीं है, लेके आने के बाद इसको प्रॉपर तरीके से सेट करने के बाद ही मैं आगे का प्रोसेस आपको डिटेल के साथ बता इसका प्रॉब्लम सॉल्व होगा या नहीं होगा, क्योंकि प्रॉब्लम 100% सॉल्व तो हो जाएगा ही। देख पा रहे हैं, इसका प्रॉपर तरीके से है ना, कार्बोरेटर को अच्छे से इसको क्लीन भी किया। और इसका साथ साथ जो चोक केबल है ना, देख पा रहे हैं, चोक केबल को इसको भी अच्छे से क्लीन किया, क्योंकि इसको देख पा रहे हैं, आपको अच्छे से देखने की कोशिश कर रहा है। ये थोड़ा लॉन्ग टाइप का था, देख पा रहे हैं, ये है ना यहाँ तक था, ठीक है। इसको काट किया, क्यों काट किया, क्योंकि अभी मेरे पास अवेलेबल अभी है ना चोक केबल नहीं मिल रहा है, इसलिए फ्रेंड अभी डायरेक्ट इसको काट किया। क्योंकि ये है ना, जो भी इसको आगे से काट किया था ना, जिसका पास ये बाइक था उसने इसको काट किया था। काट करने के बाद ये चोक केबल है ना अंदर से खींचा भी था, इसलिए फ्रेंड इसका है ना, उसका ईआर और फ्यूल मिक्सर का है ना प्रॉपर तरीके से सटीक मात्रा पे नहीं जा रहा था, इसलिए प्रॉब्लम हो रहा था। तो फ्रेंड इसको तो काट किया, अभी इसको ईजी, ये देख पा रहे हैं, अभी ईजी हो गया ये, ठीक है। इसको ईजी से ऐसा होना मांगता, ठीक है। उसके साथ साथ इसको देख पा रहे हैं, इसको भी ध्यान देना चाहिए। देख पा रहे हो, इसको फेविक्विक के माध्यम से इसको अच्छे से इसको चिपका के दिया। उसके बाद आपको क्या करना, प्रॉपर तरीके से है ना इसको सेटिंग करने का बाद ही देखने का इसका प्रॉब्लम सॉल्व होगा क्या नहीं होगा। अगर नहीं हुआ ना, इसका ईआर और फ्यूल मिक्सर का है ना, वो प्रॉपर तरीके से आपको एक बार सेट करना पड़ेगा। अगर फिर भी नहीं हो रहा है ना, इसका अलग पहले इसको फिटिंग करके लेता, फिटिंग करने के बाद ही मैं आगे का प्रोसेस आपको डिटेल का साथ में देखा था। फ्रेंड, अभी कार्बोरेटर असेंबली को अभी अच्छे से लगा दिया। उसके बाद ही सिर्फ ये वाला भी इसको टाइट करने का, और इधर का लेफ्ट साइड वाला इसको भी टाइट करने का। चलिए फ्रेंड, इतना सारे करने के बाद इसका पेट्रोल का सप्लाई देने के बाद अभी ब्लैक स्मोकिंग मार रहा है क्या नहीं मार रहा है, अगर साथ साथ इसका फटास करके जो साउंड कर रहा है वो प्रॉब्लम सॉल्व होगा क्या नहीं हुआ। चलिए फ्रेंड, इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल के साथ ही मैं आपको डिटेल के साथ देखा दे रहा है। लेकिन आपको मेन इंपॉर्टेंट क्या है फ्रेंड, आपको खोलने का लगाने का तरीका आपको नहीं देखा दे रहा है, लेकिन आपको खोलने का लगाने का तरीका तो अगर कहीं भी प्रॉब्लम है सो आप एकदम का बात कर रहा मैं, सो जो फटास साउंड कर रहा है, आपको कौन कौन चीज़ को ध्यान देना चाहिए इसके बारे में आपको बताने वाला है। क्योंकि सो आपने अगर कोई भी प्रॉब्लम को अगर समझ में आ चुका ना, तो कोई भी प्रॉब्लम को 100% सॉल्व कर सकता। चलिए फ्रेंड, इसको इतना सारे दोनों इसको टाइट करने के बाद, फ्यूल टर्म लगाने के बाद, चलो स्टार्ट करने के बाद आपको देखा था। फ्रेंड, इसका जो दोनों स्क्रू था वो भी टाइट करके लिए, इसका फ्यूल टर्म वो भी लगा दिया। उसके बाद ही आपको स्टार्ट करने के बाद देखा था, पहले जैसा फटास साउंड कर रहा था वो प्रॉब्लम सॉल्व होगा क्या नहीं हुआ, आप देख सकते हैं फ्रेंड ध्यान से। देख रहे हैं, इग्निशन लॉक अभी ऑन किया, उसके बाद अभी स्टार्ट कर रहा है।
देखो मैं स्टार्ट कर चुका, उसके बाद देख सकता साउंड कर रहा है कि नहीं क्या। फ्रेंड आपने तो देख ही लिया जो प्रॉब्लम कहाँ पे था, तो आपको समझ में आ चुका। जो इस तरीके से प्रॉब्लम को भी आए ना तो फटस फटस साउंड कर रहे हैं, तो आपको इतना सारे चीज़ को ध्यान देना चाहिए। चलिए फ्रेंड, मेरा वीडियो देख के अगर आपको थोड़ा सा भी अगर जानकारी मिला ना यार, एक लाइक कर दीजिए। अगर आप इस चैनल पर नया है ना, सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए।